মানুষ অমর শ্রী মুকেশ কুমার হাজং RFN 50179222 বয়স 36 বছর। বাবা লে বৃহত্তর হাজং, মাতা লে মুক্তা হাজং, ভিলেজ বালাচান্দা, পোস্ট ভাজামারা, জেলা পশ্চিম গারোহিল, মেঘালয়। 20 জুন 2020 320টায় মাতৃভূমির জন্য চিরকালের জন্য জীবন উৎসর্গ করেছেন আসামের GMC হাসপাতালে। সবশেষে সকলকে শ্রদ্ধা জানাই এবং শ্রী মুকেশ KR হাজং 23 জুন 2022 তারিখে বালাচান্দায় মাতৃদেহের কাছে প্রার্থনা করছি। ওম শান্তি শান্তি শান্তি। देखिए जरा हमारे ये जवान मुकेश कुमार हाजों का उनका दो अच्छा है। देखिए ले लीजिए
बाहु बोले उधर बाबा था उधर बाबा था बाबा चला ना कोको बनता है Jangan utar magazine.
गांव में एक हमारे देश का एक युवा का निधन हो चुका है। उनको हम दिखाने के लिए, उनका सम्मान दिलाने के लिए आज यहाँ पे मैं मौजूद हूँ, क्योंकि हमारे देश के लिए एक जवान सबसे बहुत कीमती होते हैं। एक आसाम राइफल का निधन हुआ था। वो भाई को हम दिखाने के लिए, उनको सम्मान करने के लिए यहाँ पे मौजूद हूँ। उनका साथ जो एक फ्रेंड है, उनसे हम पूछेंगे, उनसे हम स्टेटमेंट लाएंगे, उनका मौत क्यों हुआ, किसी बुखार का वजह से उनका निधन हुआ, ये हम पूछेंगे। तो पहले आपका नाम बताइए सर। मेरा नाम है KS मोसेस। जो भाई, जो युवा हमारे देश के एक आसाम राइफल का एक युवा का मौत हो, उनका नाम क्या था? मुकेश कुमार हजोंग। मुकेश कुमार हजोंग। तो उनका कंपनी का नाम कितना है, बताइए क्यों? मुकेश कुमार हजोंग का कंपनी इको कंपनी 38 असम राइफल्स है। जी। तो आप जानते हैं क्या किसी बुखार का वजह से इनका निधन हुआ था? हाँ, ये थोड़ा बहुत तकलीफ हुआ था, उसको देखभाल करने के लिए मेरे को कंपनी से पैसा गया है, इसलिए अब इसका लास्ट आखिरी जो हो चुका था, इसलिए मैं उसी घर में पहुंचाने के लिए कल ही पहुंचाई थी, कल लेकर आ गया उसी घर में। तो उनका मौत कब हुआ? आज कल हुआ और परसों हुआ था? ये हुआ था 22 नाइट 7:48 PM जी जी पर हुआ था। जी जी। तो ये फ्रेंड, उनका फ्रेंड था, वो बता दिया कि मुकेश कुमार हाजोंग आसाम राइफल का जो कंपनी का नाम बता दिया, वो उनका निधन हुआ था। हमारे यहाँ पे जो BSF कंपनी का, उनका कंपनी का नंबर कितना है, उन लोग सम्मान दिनालय के तूरा से हमारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से इन लोग आया था। तो वो सारे लोगों से हम दो एक बात पूछेंगे, तो उनसे आइए बात करेंगे। तो आप इनको सम्मान दिलाने के लिए आया था, तो आप BSF है क्या? हाँ, BSF से हैं। आपका कंपनी का नाम बता दीजिए। हाँ, 28 बटालियन BSF से है। तो आप इस भाई को, इस हमारे देश के युवा को सम्मान दिलाने के आया, तो सारे युवा के लिए, सारे हमारे देश के सेना के लिए इसी तरह निधन हो जाएगा, तो किसी का निधन हो जाएगा, तो इसी के बारे में आप कुछ बता दीजिए। हाँ, देखिए ये दुर्भाग्य है, देखिए तो इनका ये हो गया है, होगी उम्र भी कम थी। देखिए देश की सेवा के लिए सब लोग करते हैं, लेकिन क्या करें, जो भगवान को ये मंजूर था। तो हम लोग अभी सलामी उनका सम्मान करेंगे, हम लोग यहाँ पर सलामी करेंगे। जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप हमारा न्यूज़लाइन नेटवर्क चैनल को टाइम दिया था, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी वो जो डेड बॉडी है, वो डेड बॉडी यहाँ पे लाया जाएगा, तो उनका सम्मान दिया जाएगा। तो आइए, वो सम्मान जब तक दिया जाएगा तब तक हम हमारा साथ रहिए, हम दिखाएंगे। आइए हमारा साथ। Ready?